إله إلا هو وأعوذ عن المشركين لو شاء الله ما أشرك وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملكم ثم إلى ربهم مرجعكم فينبئهم بما كانوا يعملون وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون نقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم وہ تو زمین اور آسمان کا مجھے اس کے کوئی بیٹا کہتے ہو سکتا جبکہ ان کا کوئی شریک زندگی نہیں اس نے تو ہر چیز کو پیدا کیا ہے اور وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے یہ ہے اللہ تمہارا رب کوئی معبود نہیں ہے اس کے سوا اسی نے پیدا کیا ہے ہر چیز کو اے لوگوں اسی کی بندگی کرو تم وہ تو ہر چیز کا کفیل ہے اور ہر چیز کا نگاہ نگاہیں اس کو پا نہیں سکتی اور وہ نگاہوں کو پا لے جا وہ نہایت باریک بھی ہے بے حد باخبر دیکھو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے بصیرت کی روشنی آ گئی ہے جو اپنی آنکھ سے کام لیتا ہے وہ اپنا ہی بھلا کرتا ہے جو اندھا بن جاتا ہے وہ اپنا ہی نقصان کرتا ہے میں تمہارا پاسبان ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح سے اپنی آیتوں کو پلٹ پلٹ کر سمجھاتے ہیں یہ ایسا اس لیے کرتے ہیں تاکہ وہ لوگ مان لیں کہ ہاں تم نے ٹھیک طرح سے ہمیں سمجھا دیا اور تاکہ ہم ان لوگوں پر جو حقیقت کی روش اختیار کریں حقیقت کو اختیار کریں ان کے اوپر حقیقت روشن بھی ہے اے رسول اسلام آپ تو اس وحی کی پیروی کریں جو ہم آپ کو دیتے ہیں جو آپ کے رب کی طرف سے آپ کو پراپتی ہے کوئی معبود اس کے علاوہ نہیں ہے اور ان مشرکوں سے آپ نے کیا ہے کیونکہ اگر اللہ چاہتا تو یہ مشرک نہ ہوتے مگر آپ ان کے اوپر پاسبان نہیں ہیں اور ہم نے آپ کو ان کا نگہ نہیں دیا اور تم لوگ ان لوگوں کو برا بھلا نہ کہو جنہیں یہ اللہ کے سوا پکارتے ہیں کیونکہ پھر یہ لوگ بھی اللہ کو برا بھلا کرتے ہیں دشمنی میں جہالت ہوتا ہے ہم نے اسی طرح سے ہر قوم کو اس کے اعمال خوبصورت کر دیے پھر یہ اپنے رب کے پاس آئیں گے اور ہم انہیں ساری حقیقتیں بتلا دیں جو اس لیے جانتے ہیں یہ لوگ اس میں کھا کر سوچتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس کوئی نشانی آئے تو ہم ضرور ایمان لائیں گے تم یوں کہو اس سے نشانیاں تو اللہ کے اختیار میں ہیں اور تم کیا جانتے ہو اگر وہ آ بھی جائیں تو یہ کبھی ایمان نہیں لائیں ہم تو ان کے دلوں اور ان کی نگاہوں کو اسی طرح پھیر دیں گے جیسا کہ یہ پہلی مرتبہ بھی ایمان نہیں لائے اور ہم ان کو ان کی گمراہیوں میں اور سرکشیوں میں اسی طرح بھٹکتا چھوڑ دیں گے وہ تو آسمان اور زمین کا مجھے نہ ایک دور ہو غلط اسی کے بیٹا کیسے ہو سکتا اس کی آیات اصل نہیں ہے اس کے درمیان میں اتنی بات چل رہی ہے اس لیے آیا تو میں آپ کو یاد ہوگا کہ مکے والے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی رسالت کی دلیل مانگ رہے ہیں کہ آپ خدا کے رسول ہیں کیا دلیل ہے قرآن خدا کی کتاب ہے اس کی کیا دلیل ہے اللہ تبار تعالیٰ کے علاوہ ہمیں کسی کی عبادت نہیں کرنی چاہیے اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے اس کی کیا دلیل ہے ان کے اپنے جو عقائد ہیں اور اعمال ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ اللہ کے علاوہ دوسرے کو بھی مانتے ہیں
बेटे बेटियाँ मानते हैं अल्लाह के लिए, ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा कहते हैं, मुशरिकीन जो हैं देवियाँ बनाते हैं, बेटियाँ कहते हैं अल्लाह की, फरिश्तों को बेटियाँ कहते हैं, तो अल्लाह की बेटियाँ बना ली, अल्लाह के बेटे बना लिए और समझते हैं कि ये भी प्यारा तो शरीक है, इनको भी खुश किया जा सकता है, इनके आगे भी चढ़ा भी चढ़ाए जा सकते हैं, ये अल्लाह के मुकर्रब हैं, अल्लाह के करीब हैं, अल्लाह तक पहुँचाने वाले हैं, वसीला है अल्लाह तक पहुँचाने वाला, तो ये समझते हैं। दलील चाहते हैं इस बात की कि अल्लाह के अलावा कोई नहीं है, इसकी क्या दलील है, तो फिर कोई बेटा नहीं है, कोई बेटी नहीं है, उसका कोई मुकर्रब नहीं है, कोई वसीला नहीं है, कोई शरीक नहीं है, कोई उस तक पहुँचाने वाला नहीं है, इसकी क्या दलील है, आप जो गंभीर की दावत दे रहे हैं उसकी दलील क्या है, मुश्किल की दलील मांग रहे हैं, तो उस पूरे कॉन्टेक्स्ट में अल्लाह ताला सारी बातें चाहते हैं। बदी उस समय बात ही वाला अन्ना एक पॉइंट की बात, वो तो जमीन और आसमान का पैदा करने वाला है, पूरी कायनात को उसने तकलीफ किया, औलाद को कहते हैं, औलाद तो बीवी के इश्तराक से पैदा होती है, बीवी की जरूरत पड़ती है पैदा करने के लिए, उसे जिसके हाथ में पैदाइश नहीं है, और जो हर चीज को अपने हुकुम से पैदा करता है उसे किसी को पैदा करने के लिए बीवी की क्या जरूरत है, ना एक उन्हें बोला गलत तक लोग कहा, क्योंकि कोई बीवी नहीं है, हर चीज को तो उसने ही पैदा किया है, जब हर चीज को उसने पैदा किया था कोई आदमी थोड़ी है जो बेटा पैदा करने के लिए बीवी का मोहताज है, जब उसकी कोई बीवी नहीं है तो उसके बेटा कहाँ से आया, तो बेटे उसके अख्तियारात में शरीक क्यों होंगे, वो हर चीज को अपने हुक्म से पैदा करता है, बेटा तो इसलिए होता है ताकि तकलीफ दे, उसको किसी मददगार की जरूरत न हो, बेटा इसलिए होता है कि इंफॉर्मेशन पहुँचाए बाप तक, कुछ बाखबर करे उसे, मददगारों की जरूरत इसलिए पड़ती है, वो तो अलीम है, उसको मददगारों की जरूरत नहीं, वो खालिक है, उसे किसी बेटे की जरूरत नहीं, उसकी कोई बीवी नहीं है, ये तो कुछ मुश्किल भी मानते थे उसकी कोई बीवी नहीं है, परम तक लहू साहिबा, ईसाई भी मानते थे उसकी कोई बीवी नहीं है, अल्लाह ताला की कोई बीवी नहीं है, ये तो हमारे भारत के अकील बंद जो कहते हैं कि अल्लाह की बीवी है, कुछ भगवानियाँ भी होती हैं, भगवान से भगवानी भी होती है साथ में, जैसे हर चीज़ होती है, तो मुश्रिकीन ने मक्का से भी ज़्यादा अकील के गोबर, बिल्कुल वो तो मानते नहीं थे गलम तक लोग साहिबा, इनका एतकाद था, लेकिन इनका ख्याल ये है कि भगवान भागे हैं, पीछा कर रहे हैं, हुआ भी करते हैं, रेप भी करते हैं, हरण भी करते हैं, पार्वती की बीजे भाग ली, तो ये सब जो है यहाँ पर है कि बीवी होती है, भगवानी होती है, गार्डनी भी होती है, एक गार्ड और एक गार्डनी होती है, लेकिन मुश्रिकीन ने मक्का के एतकाद को सामने कर लगा लखन कि जब तुम ये मानते हो कि खुदा की कोई बीवी नहीं है, लम तकुन लहू साहिबा, खुदा की कोई बीवी नहीं है, तो बीवी नहीं है तो औलाद का क्या सवाल है, और औलाद की जरूरत क्या है जब वो खालिक को कायनात है, देवियों का जो तसव्वुर है, जो देवियां हैं, ये खुदा की बेटियों की हैसियत से और खुदा की बीवी की हैसियत से, तो ये सिर्फ हमारे यहाँ ही चलता है, यहाँ पर उसका भी जवाब अल्लाह ताला ने इसमें दे दिया, यानी भारत में जो इतिबाद रखा जाता है कि अल्लाह मियाँ की बीवी और भगवानी होती है, उसका जवाब भी अल्लाह ताला ने दे दिया है कि नहीं ऐसा नहीं है, बीवी की जरूरत इसलिए पड़ती है किसी को कि वो तकलीफ नहीं कर सकता अपने बेटे को उसकी मदद के बगैर, लेकिन जब खुदा खालिक कुल शय है, हर चीज़ को पैदा करता है, तो उसे किसी बीवी की जरूरत ही नहीं है, और जब बीवी नहीं है तो औलाद का क्या सवाल, क्योंकि हम रुतबा और हम सर कोई हो जाए, इसकी जरूरत क्या है, बदी उस समय बात, बदी कहते हैं मौजूद नए नए नक्शे तराशने वाला, जिंदगी को हर आन नए रूप में जाहिर करने वाला, बदी इंजीनियर जो नए नए नक्शे तराशता है उसको कहते हैं, अदम से वजूद में जो लाता है चीज़ों को, अल्लाह तो बदी है, नए नए नक्शे तराशता है, वो नई नई चीज़ें लाता है वजूद में, जमीन और आसमान को उसने पैदा किया है, ज़िंदगी की सारी चहल पहल जो तुमको कायनात में नज़र आती है ये अल्लाह ताला की पैदा करता है, उसे न किसी बीवी की ज़रूरत है न किसी औलाद की जरूरत है, उसे कोई सवाल नहीं, बदी उस समय वाती वलम अन्ना यकून लहू वलद वलम तकुन लहू साहिबा, औलाद कहाँ से उसकी आएगी, उसकी कोई बीवी नहीं है, वह खलक़ा कुल्ल शई, उसने हर चीज़ को पैदा किया है, वह हर चीज़ को अपने आप पैदा करता है, उसे किसी बीवी के सहारे की जरूरत नहीं, वह हुआ बिकुल शहीन अलीम, वह हर चीज़ को खुद जानता है,
उसे किसी मददगार की भी जरूरत नहीं जिसको आगे इन्फॉर्मेशन देके, जैसे होते हैं लोग के ठीक है बहुत ताकत वाले हैं बड़े इकदार वाले हैं लेकिन मालूम इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए उन्हें मददगारों की जरूरत है, अल्लाह को उसकी कोई जरूरत नहीं है। जिसने पूरी कायनात को बनाया उसके पास कायनात क्या ही है अपने आप। अगर मैं एक टेप रिकॉर्डर बनाऊँ तो मुझे मालूम है इसकी पूरी मैकेनिज्म मुझे मालूम रहेगा। तो जिसने पूरी कायनात को बनाया वो पूरी कायनात को जानता भी है। सीधी सी बात, किताब लिखेगा एक मुसन्निफ तो जानता होगा कि इस किताब में क्या लिखा है। किवाड़ बनाएगा कोई कारपेंटर तो जानता होगा कि इस किवाड़ में ये इमारत बनाएगा कोई मिस्त्री तो जानता होगा कहाँ ताक छोड़ा है मैंने इसमें और कहाँ मैंने चौकट फंसाई है, वो जानता होगा। तो जिसने पूरी कायनात बनाई उसके पास पूरी कायनात का इल्म है, आलिम हकीम से जाने वाला है वो, और वो ताकतवर है। तभी तो पूरी कायनात बनाई है उसने, एक जरा से मेज को तो मिला नहीं सकते ताकत के बगैर। तो जो पूरी कायनात को गर्दिश में लाया है वो ताकत वाला है, इल्म वाला है। उसे ना उसे किसी मददगार की जरूरत नहीं है, और वो हर चीज को खुद पैदा करता है। खालिक कुल्ली शय है, तो जाहिर है कि उसको किसी बीवी या किसी औलाद की जरूरत नहीं है। खालिक महुआ बिकुल्ली शय अलीम, वो हर चीज को खुद जानता है। खालिक कुल्ली शय हर चीज को खुद पैदा करता है। ذَلِكُمْ اللَّهُ رَبُّكُمْ, ये है ए लोगो, ये है अल्लाह तुम्हारा रब। ذَلِكُمْ, ये है अल्लाह तुम्हारा रब। इतना अजीम है अल्लाह तुम्हारा, जिसने अजमत को कहाँ पहचाना। मैं कदर अल्लाह का कदर, उसके लिए बीवियाँ बैठी हैं औलादे तैयार करते फिर रहे जैसे अपने आप को समझते हो गया, अपनी तरह समझते हो अल्लाह को। ذَلِكُمْ اللَّهُ رَبُّكُمْ, वो जिसने पूरी कायनात को बनाया है, उसके सितारे सैारे उसके इशारों पर हरकत कर रहे हैं, ये है अल्लाह तुम्हारा रब। उसे बीवी बेटों की जरूरत नहीं है। ज़ालिकुम अल्लाहु रब्बुकुम, ये है लोगो अल्लाह तुम्हारा रब। ला इलाहा इल्लाहु, वही है माबूद बरहक, उसके अलावा कोई भी नहीं है। खालिकु कुल्लि शयइन, हर चीज को उसने पैदा किया है। कोई उसका बेटा और कोई उसकी बीवी नहीं है, कोई बराबर में इकदार में उसका शरीक नहीं है, कोई उसको ध्वंस में लेने वाला नहीं है, घबराने वाला जैसे कि लोग समझते हैं डर जाते हैं अल्लाह मियाँ बात माननी पड़ती है, या किसी भी आशिक है अल्लाह मियाँ, ये दिल के हाथों बेकरार है अल्लाह मियाँ, सब बेकार की बात। खालिक है पूरी कायनात का, ना किसी पेश करता है वो किसी से, ना किसी की भौस में आता है वो, ना किसी उसका रोड चलता है अल्लाह ताला के ऊपर। ये सारे फलसफे गलत मुश्किलाना फलसफे, जो पूरी कायनात का बनाने वाला है उसके हाथ में सब कुछ है, चाहे बनाए चाहे तोड़े चाहे कुछ करे, सारे साँचे उसके हाथ में, बदी है वो, सारे साँचे उसके हाथ में। कोई चीज भी ऐसी नहीं है जिसके आगे वो बेबस और बेख्तियार। खालिकु कुल्लि शयइन फअबुदू, लिहाजा ऐ लोगों से उसी की इबादत करो, उसी की इताअत करो, उसकी गुलामी करो। वहुवा बिकुल्लि शयइन अलीम, वहुवा अला कुल्लि शयइन वकील, वह हर चीज का निगरान है, हर चीज का पासवान है। ला तुद्रिकुहुल अब्सार, निगाहें उसको पा नहीं पाती। वहुवा युद्रिकुल अब्सार, वो निगाहों को पा लेती है, निगाहें उसको पा नहीं सकती। मुश्रिकों के फलसफे में चोट है करारी। क्यों करते हैं लोग शिर्क, क्या है फलसफा? तमाम दुनिया के मुश्रिकीन, भारत के भी जो सनातन धर्मी हैं, उनका फलसफा क्या है? पूछो उनसे, बुद्ध को पूछते हो ये मूर्ति की पूजा क्यों करते हो, किसी को खुदा का बेटा क्यों मानते हो, अपने जज्बात और बुरी उसके ऊपर क्यों निछावर करते हो, ये सब क्यों है, क्या है? तो कहते हैं कि इंसान जो है तय करे महसूस का खूगर है, आदमी अपनी आंख से देखना चाहता है महसूस को, और आंख से जब तक नहीं देखता उसके जज्बात मुतवज्जे नहीं होते उस चीज़ की तरफ। ये आदमी की आदत है। मुश्रिकों का जो फलसफा है वो ये है, कहते हैं वो अल्लाह तो है ठीक है, अल्लाह की ताकत है तस्लीम, उसका इकदार तस्लीम, लेकिन आंख से तो नजर नहीं आता ना, वो आंख से वो नजर नहीं आता है, तो हम कैसे कैसे अपने जज्बात को कंसंट्रेट कर सकते हैं उसके लिए? उसके लिए हमें चाहिए कोई सिंबॉलिक कोई चीज़ चाहिए जिस पर हम कंसंट्रेट करें अपने जज्बात को, यही है। इसलिए हम एक महसूस चीज़ को सामने रख लेते हैं, किसी बुद्ध को रख लिया, किसी मूर्ति को रख लिया, उससे अपने ख्याल को हम तवज्जो कर लेते हैं उसकी तरफ, क्योंकि आदमी आदि इस बात का है कि जो चीज़ नज़र आ रही है उसी की तरफ तवज्जो होती है, वरना नहीं होती। तो खुदा को भी हम पा नहीं सकते हैं, देख नहीं सकते हैं, इसलिए हम औरों को मान लेते हैं, वरना खुदा को तो माबूद बरहक हम भी मानते हैं, परमेश्वर हम भी मानते हैं, हम भी मानते हैं कि गॉड खुदाए खुदाएगान एक ही है, हम भी मानते हैं,
लेकिन ये इंसान की कमजोरी है कि वो बैठे हुए महसूस चाहता है, इसलिए हम ये करते हैं, ये है उस प्रस्तुत अमल। और यही है आपके समूह वालों का फलसफा भी, जो सबूर शेख कराते हैं, शेख साहब को बिठा करके सामने उनकी तस्वीर दिल में लाई जाती है और उनकी तस्वीर दिल में बिठाई जाती है और उसमें जज्बात बुरियत परवरिश किए जाते हैं, सारी मोहब्बतें सारे अकीदत सारे जज्बात मुतवज्जे किए जाते हैं उनकी तरफ, बाकायदा उनकी प्रस्तुति की जाती है शेख। और उसके बाद जब उनको कहा जाए कि ये तो गलत है, तो कहते हैं कि अभी हम ऐसा इसलिए कराते हैं प्रैक्टिस कि आदमी जब तक सामने कोई चीज़ ना हो अपने आप को कंसंट्रेट नहीं कर सकता है, इसलिए शेख के ऊपर हम कंसंट्रेट कराते हैं, बाद हम शेख को हटा देंगे फिर अल्लाह ने उसे कर, तो आदमी के सारे जज्बात खुदा के लिए हो जाएंगे। ये जो एक दफ्तारी ट्रेनिंग है ये उनका जवाब होता है। तो ये ठीक वही जवाब है जो बुजुर्ग दिया था, ठीक वही जवाब है कि हम पहले एक महसूस चीज़ के ऊपर अपनी तवज्जोहात मरकूज कर लें, उसके बाद उसे हटाकर और हम उसको मोड़ देंगे खुदा की तरफ। यही बिल्कुल जवाब देते हैं मुश्रिकीन भी, यही जवाब देते हैं। दरमियान में अगर इंतकाल फरमाया गया तो कहाँ जाएंगे, जन्नत में जाएंगे तो कहाँ जाएंगे, अगर अभी अभी ट्रेनिंग लेते लेते बीच में मर गए अगर, और अभी वो मरला ही नहीं आया सेकंड पीरियड मोड़ने का जज्बात को, तो मालूम होगा कि पूरे जहन्नम नसीब हो गए एकदम। तो ये यही कुछ सेम है, लास्ट जो अल्लाह ताला उसके जवाब दे रहा है और बहुत अजीम इसमें अजीब यानी अजीम निकात कहता है इसमें, ला तुद्रिकुल अबसार, बहुत यद्रिकुल अबसार, ठीक है निगाहें उसको पा नहीं सकती लेकिन वो निगाहों को पा लेती है। इसको भी उस सलम ने शायद सुनाया हदीस में, पूछा रजीकाम हजूर से एहसान क्या चीज़ है, बल एहसान या रसूल अल्लाह, तो आपने फरमाया अंत अब्दुल्लाह करना का तरह, अल्लाह की इबादत किस तरह से करो जैसे अल्लाह को तुम देख रहे हो, अल्लाह को तुम देख रहे हो इस तरह अल्लाह की बात करो, पहलम तक उन तरह हो मैं इराग, तुम नहीं देख रहे तो क्या हुआ, वो तो तुमको देख रहा है, अगर तुम नहीं देख रहे तो क्या हुआ, वो तो तुमको देख रहा है। तो अगर आपके दिल में ये जज्बा और ये एहसास पैदा हो जाए मेरा अल्लाह हर वक्त मुझको देख रहा है, ये दिल में अगर आप चिराग जला लें, मेरा अल्लाह इस वक्त भी मुझे देख रहा है, मैं बैठा हूँ बोल रहा हूँ दर्श दे रहा हूँ मुझे देख रहा है, आप बैठे सुन रहे हैं कि आप में से एक शख्स को देख रहा है, हथेली पर हमारे सड़कों के चंदाने हों हम ऊपर से किसी सफाई से देखते हैं एक दाना हमको अलग दिखाई देता है, ऐसे हमारा अल्लाह हमें ऊपर से देख रहा है, सब चीज़ देख रहा है, हमें हर चीज़ ऊपर रोशन आई है, हम सबको देख रहा है हमारे एहसास को हमारे जज्बात को हर चीज़ को। अगर ये जज्बा आपके अंदर पैदा हो जाए तो फिर आपको किसी बैकर महसूस की जरूरत नहीं रहेगी, कंसनट्रेट हो जाएंगे आपके जज्बात इसी बात पर, मेरा अल्लाह तो मुझे देख रहा है अगर मैं नहीं देख रहा, ये ठीक है कि निगाह उसको पा नहीं सकती अल्लाह ताला फरमा रहा है, लेकिन वो तो निगाहों को पा लेता है, किसकी निगाह कहाँ जा रही है, किसकी निगाहों पर पर्दे हैं, किसकी निगाहों पर कसरत के अंधेरे छाए हैं, कौन हमका इनकार कर रहा है, कौन हमको देखने के बाद भी नहीं देख रहा है, वो तो सारी निगाहों को देख रहा है, हम अगर नहीं देख रहे तो क्या, छुप गया है अल्लाह ताला हम सबसे, नबिल मिसाद घात में है अल्लाह ताला हमारी, हमारी निगाहों के सामने नहीं है वो, महसूस नहीं होता हमें वो, उसकी कोई आवाज़ नहीं सुनाई देती हमें, उसकी कोई आहट नहीं महसूस होती हमें, जैसे है नहीं वो इस पूरी कायनात में ऐसा लगता है, लेकिन वो है जो बदियों से नवाजी वाला है वो है, हर वक्त है हर आन है हर लम्हा है, किसी वक्त भी दाखिल नहीं और हमको हर वक्त देख रहा है। ये ईमान अगर आपका बन जाए तो खुदा अगर आपको नज़र नहीं भी आ रहा तो भी आप उसको कदम रखेंगे और ज़िंदगी में आप अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे। निगाहें उसको नहीं देख रही लेकिन वो तो निगाहों को देख रहा है, ये है ईमान का खुदा, ये पता कीजिए दिल ला तो त्रिकुल अफ़ार वह त्रिकुल अफ़ार, ये तो शायद का मफ़ूम है लेकिन इससे आप जो बहसें निकलती हैं उसको मैं नमूनतन आपके सामने पेश कर रहा हूँ ताकि आप समझ लें कि पुराने करीम को समझने के कई कई पहलू होते हैं, कई लेयर्स होती हैं, तह तह होती हैं पुराने करीम में। पूरा वक्त ने साथ फरमाया लिकुल आयत मीना वाहु मबक, पुराने करीम की आयत की तह होती हैं तहें, हम आपके सामने जो जो पुराने करीम का यानी जिस सतह पर पेश कर रहे हैं ये है तस्कीर, यानी कुरान शरीफ की जो नसीहत ली जाती है तो उसको पेश कर रहे हैं। अब पुराने करीम में जो फितरी अहकाम हैं कलीमाना चीज़ें हैं उसमें नहीं जाते क्योंकि उसमें इख्तलाफ पैदा होता है, समझने में झगड़े होते हैं और हमें कुरान करीम की उस सतह से खिताब करना है जहाँ हमको सबको एक करना है, एक लेकर चलना है, इसलिए तस्कीर का अंदाज़ जो है कुरान करीम का वो लेते हैं।
अब इसमें जो बहसें हैं मसलन उलमा किराम में वो क्या है, अल्लाह को हम देख सकते हैं कि नहीं देख सकते, ये देखते हैं बात अल्लाह जो समझाना चाहता था अल्लाह ताला, वो तो बात खत्म हो गई। अल्लाह ताला फिर इतना समझाना चाहता था, तुम इसलिए खुदा ताला को के बजाय दूसरी मूर्तियाँ स्थापित करते हो कि अल्लाह तुमको दिखता नहीं, नहीं दिखता तो क्या हुआ, तो तुमको देखा है, ये जज्बा पैदा करो, इतनी बात अल्लाह ताला समझा रहा है। फिर अब इसमें जो बहसें शुरू होती हैं वो ये कि अल्लाह ताला की रूयत मुमकिन है कि नहीं, हुज़ूर अबू हुरैरा ने अल्लाह ताला को देखा कि नहीं देखा, जन्नत में अल्लाह ताला को हम देखेंगे कि नहीं देखेंगे, निगाहें जब अल्लाह को देख नहीं सकती, दो नदी को क्या मतलब है, जिनमें ये आया है कि अल्लाह ताला को देखेंगे जन्नती बंदे, ये सब ये मुतकल्लिमाना बहस है, आम तफ़ासिर में इन्हीं चीज़ों पर ज़्यादा जोर दिया जाता है और इसलिए उसमें झगड़े खड़े हो जाते हैं। और हम ऊपर से उसको ले रहे हैं, यानी जो उसका तरबियत का अंदाज है, जो ऊपर की चीज़ है वापस समझा रहे हैं। तो इसमें जो ये बहस है कि हदीस शरीफ मुस्लिम आता है कि जब नदी देखेंगे, तो एक बात तो ये समझ लें आप कि इन बहसों में पढ़ना खामखा बाल की खाल निकालना, अल्लाह को हम देख सकते हैं कि नहीं, सीधी सी बात है, अल्लाह निगाहें उसको पा नहीं सकती हैं, निगाहें उसको देखती नहीं है अल्लाह ताला को, पहली बात तो ये है। लेकिन अगर अल्लाह चाहे तो जाहिर है कि वो हमारी निगाहों में ताकत पैदा कर सकता है। आज हमारी आंखों का वो नंबर नहीं है जो हम अल्लाह ताला को देख सकें, अल्लाह ताला हमारी आंखों को वो नंबर दे सकता है कि हम उसको देख सकते हैं। आज हमारी आंखें धुंधली हैं, मटियाली हैं, हमारी आंखें आज बहुत चीज़ों को हम नहीं देख पाते, बहुत चीज़ों को हम माइक्रोस्कोपिक दूरबीनों खुदबीनों से हम देख लेते हैं, वैसे हमें जरासीम नज़र नहीं आती मतलब, लेकिन हमने ऐसी दूरबीनें बनाई हैं जिसे हम देख लेते हैं, खुदबीनें बनाई हैं, ऐसी चीज़ें बनाई हैं हम उसे देख लेते हैं। आज हमारी आंखों की ताकत इतनी है कि हम 18,000 मील दूर पर जल्दी में एक मोमबत्ती देख लेते हैं, ये हमने बनाई। तो हमारी आंखें तो अधूरी हैं और बहुत गदली आंखें हैं हमारी, हैं सब कुछ नहीं देख पाती, कि ट्रांसपेरेंट ऐसी आंखें नहीं है जो हर चीज़ देखते हैं। आज भी बहुत कम चीज़ें हम देख पाते हैं, हम बिजली नहीं देख पाते, हवा ही नहीं देख पाते, बहुत मोटी मोटी चीज़ें देख लेते हैं हम, बस हमारे अंदर फर्क है आंखों में। बहुत से लोग हैं जो बस सामने की दीवार ही देख लेंगे बस, और बहुत से ऐसे हैं जो कबूतर मुलाहजा फरमाते हैं आसमानों में वो देख लेते हैं, और बहुत से लोग ऐसे हैं नाश्ते बुनती से जानते नजर नहीं आए जिंदगी में, तुम्हारी आंखों पर कितना फर्क, बहुत फर्क है। तो ये थोड़ी कि ये फर्क पर इतना ही, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता, इससे ज़्यादा हो सकता है, अल्लाह ताला हमें वो स्पेशल आंखें दे सकता है। आज हमारी आंखें नहीं देख पाती, देख पाए अल्लाह ताला हमारी आंखों को नंबर बढ़ाए हमको और ज़्यादा ऐसी आंखें दे। या जन्नत में जो आता है कि जन्नत में देखेंगे, जन्नती हदीस है विशाल फरमाया कि अल्लाह ताला जब जन्नती पर सारे नाम इकराम फरमाएगा सारे के सारे, तो फिर एक पार्क में अगर आप जदीद ज़बान में समझना चाहें, यानी जन्नत के एक बाग में जो घूमने फिरने के लिए होगा, वहाँ पर लोग आएंगे बैठेंगे और अल्लाह ताला उनके लिए वहाँ कुर्सियाँ लगवाएगा, किसी की इन कुर्सियाँ अपने मराकब के अतबार से होंगी, जो हुज़ूर ने शायद फरमाया कि हीरे ये जवाहरात की होंगी, ये मोतियों की होंगी, सोने और चांदी की होंगी, मुश्क की होंगी, ज़ाफ़रान और अंबर की होंगी, ये सारे अल्फाज जो होते हैं हुज़ूर अबू हुरैरा के समझाने के लिए होते हैं। उन्हें ज़ाहिर है कि वहाँ का मुश्क वहाँ का अंबर वो और चीज़ें हैं, वो तो भी मुतशाबिह बहुत पुरानी कही हैं, ये वो तो सिर्फ नाम है खाली जो दुनिया में आप ले रहे हैं, क्योंकि और कोई लफ्ज़ ही नहीं है तो कैसे समझाएं आपको। अब जन्नत में आप जाते तो वहाँ की लैंग्वेज आपसे आ जाती है, लेकिन आप तो यहाँ की ज़बान बोल रहे हैं ना, तो यहीं के अल्फाज देने हैं आप। तो हुज़ूर ने फरमाया कि ऐसा होगा, बैठेंगे और जन्नत से बैठ जाएंगे, फिर अल्लाह तबारक तआला अपना जलवा फरमाएगा और एक बादल की शक्ल में जाहिर होगा, और जिन दुनिया में हम सब चाँद को देख लेते हैं या सूरज को, और कोई आपस में हमारे धक्कम फेल नहीं होती, ऐसे अल्लाह ताला को सारे जन्नती देखेंगे। और देखने के बाद अल्लाह ताला कलाम फरमाएगा, जन्नतियों को मुखातब फरमाएगा, एक एक से मुखातब होकर बोलेगा अल्लाह ताला, और उसके बाद फिर एक बादल आएगा जो उनके ऊपर खुशबू बरसा कर चला जाएगा। और फिर जब ये जब लोग अपने घरों को जाएंगे ये जन्नती, तो इनकी जो पूरे हैं वो कहेंगे कि आज तुम और तीन उतर के आए, और तो इतनी बड़ी खुशी इस वाक़े से जन्नतियों को होगी कि पूरी जन्नत जो उनको मिली है और जन्नत की नेमतें मिली हैं उससे भी वो इतने खुश नहीं थी जितने इस बात से कि हमारा अल्लाह से बात और उसने हमसे बात की। ये चीज़ उनको इतनी खुशी बख्शेगी जिसमें है कि इतनी किसी चीज़ से नहीं होगी। तो ये जन्नत का वाक़ा बयान फरमा रहे हैं हुज़ूर अकरम, और वहाँ हमारी हमें तो बहुत कुछ दिया जाएगा अगर अल्लाह ताला वहाँ में ऐसी आँखें भी इनायत फरमाए, तो उसमें कोई इस्तेहाले की बात नहीं है। लेकिन मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ, वो ये कि आप अल्फाज से तो गौर फरमाएँ कुरान करीम के, हम अखा लोग बहस पर जाते हैं
और कुरान शरीफ के अल्फाज गौर नहीं करते, जो कि उसका एक लफ्ज अल्लाह का है और उसमें इतनी मौजूदाना नजाकतें मलूज अल्लाह ताला रखता है, जरा सा तवज्जो दे लिया करें तो हर सवाल का जवाब खुद मिल जाए, हर जवाब खुद मिल जाए। कोई जरूरत नहीं है गुस्से को हमामे खींचने की और लड़ने झगड़ने की, कोई जरूरत नहीं है। कुरान शरीफ के अल्फाज बिल्कुल टू द पॉइंट होते हैं, बिल्कुल परफेक्ट होते हैं। ला तुद्रिकुहु, निगाहें उसको पा नहीं सकती, ये कहाँ कहा अल्लाह ताला देख नहीं सकती, लफ्ज़ देख तो बोला ही नहीं अल्लाह ताला ने, नहीं बोला अल्लाह ताला ने। ला तुब्सिरुहुल अबसार नहीं कहा अल्लाह ताला ने, निगाहें उसको देख नहीं सकती हैं। ला तंज़ुरुहुल अबसार नहीं कहा अल्लाह ताला ने, निगाहें उसको देख नहीं सकती हैं, निगाहें उसको पा नहीं सकती हैं। ला तुद्रिकुहुल अबसार, वहु यद्रिकुल अबसार, और वो निगाहों को पा लेता है। निगाहें को देखने की चीज़ थोड़ी है, अल्लाह ताला निगाहों को देखता तो पा लेता है, तो पाना क्या चीज है। कोई जरूरत नहीं है आप फर्क करें दुनिया का और जन्नत का और इसका उसका, कोई फर्क करें, कोई जरूरत नहीं है। या हुजूर ने देखा कि नहीं देखा अल्लाह ताला को, ये बहस आप उठाएं थी, कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि देखने का लफ्ज़ अल्लाह ताला ने नहीं बोला है, निगाह इसको पा नहीं सकती है, ये लफ्ज़ बोला है, तो ये लफ्ज़ किसी वजह से बोला है। खुदा ताला इस्तेमाल फरमाता है, उसकी कोई मसलियात और हिकमत होती है, किसी वजह से बोला है। ला तुद्रिकुहुल अबसार, निगाहें उसको पा नहीं सकती हैं। किसी चीज को देख लेना और होता है, किसी चीज को पा लेना और चीज होती है, उसका इहाता कर लेना। हम चांद को देखते हैं, आए दिन देखते हैं, लेकिन क्या हम चांद का इहाता कर लेते हैं? चांद को हमने देखा है, सूरज को हम देखते हैं, लेकिन क्या चांद में जितने पहाड़ हैं, जितनी उसके अंदर गार हैं, जितने उसके अंदर यानी रास्ते हैं, सब हमने देख लिए, इन सब हम सब हमने इहाता कर लिया। किसी चीज को देख लेना और किसी को पा लेना, हम आपको देख रहे हैं मसलन, लेकिन आपको हम पा नहीं रहे हैं। आपके एहसास क्या हैं, आपकी जज्बात क्या हैं, आपके रगों में जो खून दौड़ रहा है उसका सिस्टम क्या है, क्या क्या अमराज के जरासीम आपके अंदर हैं, क्या क्या नहीं हैं, क्या आप सोच रहे हैं, क्या क्या आपके ख्याल हैं, क्या आपकी वसतें हैं, क्या आपका माजी है, क्या आपका हाल है, ये हमने आपको पाया थोड़ी है, देख ही तो लिया है खाली आपको। हमने चांद को हमने देख लिया है, सूरज को हमने देख लिया है। अल्लाह तआला चूंकि लामहदूद है, खुदा तआला अज़ल से है और मुस्तक रहेगा, और हमारा जिस्म महदूद है, हमारी निगाहें भी महदूद हैं, हम जन्नत में भी अल्लाह को देख तो सकेंगे मगर पा नहीं सकेंगे। जैसे चांद को हम देख तो लेते हैं मगर पा नहीं सकते, इसमें जन्नत और दुनिया का फर्क करने की कोई जरूरत नहीं है। या कोई भी इंसान, या चाहे हुजूर अकरम हो, देख तो सकते हैं खुदा को, लेकिन इंसान पा नहीं सकता है, क्योंकि जो महदूद है वो लामहदूद को कैसे पाएगा, कैसे पाएगा। अल्लाह ताला की जो सिफात है अजीम, उसकी रहमतें, उसकी जो सिफात है, उसके अंदर जो हम तो इंसान की सिफात को नहीं पा सकते हैं पूरी तरह से, ये इसमें गुस्से में है, गज़ब वाला है, रहमत वाला है, इसमें कितना गुस्सा है, क्या है। आलात की मदद लेते हैं ब्लड प्रेशर भी चेक करने के लिए, देखने से नहीं पता चलता है हमको। तो पाना और चीज़ है और देखना और चीज़ है, और अल्लाह ताला फरमा रहा है निगाहें उसको पा नहीं सकती। यूँ देख लें जैसे चांद को देख लिया, ऐसे अल्लाह को देख लेंगे हम जन्नत में, उसको पा नहीं सकेंगे। वो भी बिल्कुल अफसार, लेकिन वो पा लेगा, क्योंकि वो तो लामहदूद है, हमारी निगाहें महदूद, वो पालेगा। कौन किस नियत से देख रहा है, क्या देख रहा है, क्या है इसका इसका मतलब है नजर, ये मतलब है जो कुरान शरीफ की आयत के अल्फाज है उसके आप रहिए, तो कोई भी शुमरा नहीं होता। ला तुद्रिकुहुल अबसार, वो बिल्कुल अबसार, निगाहें उसको पा नहीं सकती मगर वो निगाहों को पा लेगा। बहुवल लतीफुल खबीर, क्योंकि वो लतीफ है और खबीर है, वो बारीक लतीफ लताफत वाला है और खबीर है। ऊपर जो दोनों बातें कही उनकी दलील है, निगाहें उसको पा नहीं सकती क्योंकि वो लतीफ है, और वो निगाहों को पा लेता है क्योंकि वो खबीर है। वो लतीफ है और हमारी निगाहें कसीफ हैं, हमारी आंखें गदली हैं, इस कलर शिफाफ हमारी आंखें नहीं जो उसको देख सकें। वो लतीफ है इसलिए निगाहें उसको पा नहीं सकती, और वो खबीर है इसलिए वो हमारी निगाहों को पा लेते हैं। वो लतीफ और खबीर है। कद जाअकुम बसाइरुम मिन रब्बिकुम, ऐ लोगों तुम्हारी तरफ से तुम्हारे रब की बसीरत की रोशनियां आ गई हैं, यानी अकरम कदम कदम पर उसके नजारे बिखरे पड़े हैं, हर फूल में, हर कली में, हर गुंजे में, हर नगमा, हर आवाज, वो सब कुछ उसकी निशानियां हैं, हर तरफ है उसके वजूद का सबूत मौजूद है, भले से वो दिख नहीं रहा लेकिन हर चीज में नजर आ रहा है। कद जाअकुम बसाइरुम मिन रब्बिकुम, तुम्हें अपने रब की बसीरत की रोशनियां भी नहीं दिखती अगर अल्लाह नहीं दिखता तो। वमन अबसर फलिनफ्सिह वमन अमिय फअलैहा, जो अंधा बन जो देख लेता है
वो अपना ही फायदा करता है। इन निशानियों को अल्लाह वमन अमिया फालिया, और जो अंधा बन जाता है, अमी अंधा बन जाता है, इन्हें नजर तो आ रहा है मगर बीच में आ, हर फूल कहानी सुना रहा है, खुदा की अजमत की दास्तान सुना रहा है, उसकी वहदत का अफसाना हमें सुना रहा है, हर गली जो चटकती है, क्या खुदा हमें कान देता है और कान के लिए आवाज़ भी बखता है, आँख देता है और आँख के लिए नज़ारे भी देता है, जबान देता है और जबान के लिए जायजे भी देता है। ये सब चीज़ों में जो जोड़ है खुदा ने दिया है, हर चीज़ में निशानी है उसके वजूद की। जिसने जबान दी है उसी ने चटखारे पैदा किए हैं चीज़ों, जिसने कान दिए हैं उसी ने चहचहाटे पैदा किए, जिसने नाम दिए उसी ने खुशबुएं पैदा की, सब जाहिर है। तो उसकी निशानियाँ तो हर तरफ फैली हुई हैं, जो देख कर भी अंधा बन रहा है, सब कुछ देख कर भी बेवकूफ़ को समझ में नहीं आ रहा, पूछ रहा अल्लाह कहाँ है मुझे दिखा, तुझे दिख नहीं रहा सब क्या है ये, अल्लाह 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 ही नजर नहीं आ रहा तुझे। एक एक मुसन्निफ़ की किताब में उसकी शख्सियत झलकती है, किसी किताब को पढ़ के मुसन्निफ़ को पहचान लेते हो, खुदा की शख्सियत को, खुदा की पूरी किताब को पढ़ के तुम्हें खुदा समझ में नहीं आ रहा है, वो तुम्हें नजर नहीं आ रहा है। तो खुदा अगर न दिखा तो क्या हुआ, उसकी निशानियाँ तो मौजूद हैं, तुम्हें नामिया खाली है, लेकिन जो अंधा बनता है वो अपने उठा खुद करता है, खुद जहन्नम की आग में जाएगा, मरेगा खुद। खुदा ने तहकीक को समझाने के लिए बरफ बरफ पर, हर हर कदम पर अपनी रहमत और अपनी मोहब्बत और अपनी अजमत और अपनी कुदरत के निशान छोड़ दिए हैं। रमा अनालेकुम बेहकीर, पर मैं तुम्हारे कोई पासबान नहीं हूँ, जन्नत तक पहुँचा के दम लूँ, दिखा दिया बता दिया उसूल दे दिए, खुद तलाश करो रास्ता, खुद ढूंढो जन्नत तक पहुँचने का रास्ता, वो तो इनाम है, लाटरी थोड़ी है कोई, वो तो इनाम है तुम्हारी जद्दोजहद का। खुदा को पहचानो, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारो, थोड़ी सी कुर्बानियाँ दो, थोड़ी सी ख्वाहिशात को मारो अपनी, कदम रोको अपने, शैतान की राह में मत चलाओ, देखिए कितना रुकते हो, कितना अल्लाह के सामने कुर्बानी देते हो, कितना अकल से इस निशानियों में खुदा को पहचानते हो, इसी का इनाम तो है जन्नत, फ्री में थोड़ी मिल जाएगी, क्योंकि मैं तुम्हारा ठेकेदार थोड़ी हूँ तो हाथ पकड़ जन्नत में पहुँचाऊँगा, उसूल दिए हैं मैंने, बनाया है मैंने कायनात को, अपने वजूद की निशानियाँ जाहिर कर दी हैं हर चीज़ में, पहचानो मुझे इन चीज़ों में, फ़र्क समझो और उसके बाद जन्नत तक पहुँचने की कोशिश करो, कुछ अपनी ख्वाहिशात को मारो, शैतान के अंधे गुलाम मत बन जाओ, और गुलामी जिंदगी में शैतान की करते रहो, क़यामत में जाकर दावा पेश कर दो जन्नत के ऊपर, या अल्लाह कुछ जोड़ो कुछ जुड़ा लो, ऐसी कौन सी जाएगा, ये थोड़ी है। मैं गंगा अली का नुसर निकल आयात, और इस तरह हम पलट पलट कर समझाते हैं, नुसर पलट पलट जिसको कहते हैं, ये जो है सर्राफा कहते हैं, सर्राफा क्या है, उसको हर वक्त उलट पलट होती रहती है, पैसे का लेन देन उलट पलट उलट के, इसी को कहते हैं बैंक को कहते हैं सर्राफा, क्यों करते हैं उलट है, तो नुसर नहीं बोला यार, हम उलट पलट करते रहते हैं, तरह तरह से समझाते हैं, कभी वह सलाम का वाकया सुना रहे हैं, कभी दलाई ले रहे हैं, कभी कायनात को निशानियां पेश कर रहे हैं, हर तरह का आदमी होता है, कोई मसालों मिसालों से समझता है, कोई तारीफ से समझता है, कोई दलील से समझता है, किसी को दलील दे रहे हैं, किसी साम तारीफ पेश कर रहे हैं, किसी के सामने कायनात को रख रहे हैं, इसको देखो मुशाहदे से समझो, तारीफ को समझ सकते हो तो देखो इब्राहिम सलाम की, इब्राहिम सलाम ने कैसे पहचाना और कैसे कौन को दावत हक दी, दलील को समझते हो तो लोग दलीलें दे रही तुमको तौहीद की रिसालत की, और इससे भी नहीं समझते हो अगर आँख से देखना चाहते हो, एक्सपेरिमेंट का जमाना है तो एक्सपेरिमेंट चाहते हो तो देख लो पूरी कायनात को, इस्तेमाल करो अपनी आँखें, है नहीं इसमें अल्लाह नहीं, और एक अल्लाह नजर आ रहा है कि दस अल्लाह नजर आ रहे हैं, और जब है अल्लाह तो सीधी सी बात है कि उसने तुम्हें लिए अगर संगीत बनाया है, तुम्हारे लिए पानी बरसाया है, तो तुम्हारे लिए सीधी बात ताल्लुक है तुमसे अगर, तो इतनी बड़ी चीज़ तुम्हारा ताल्लुक नहीं होती अल्लाह का, तो जब सब कुछ बता दिया, हर तरह समझा दिया, दलील से तारीख से मुशाहदात से, वह कज़ारी का नुस्खा बिल्कुल आया, इस तरह हम पलट पलट कर समझाते हैं, हर तरह के आदमी को हर तरह की दलील देते हैं, वली अकुलू दरस्ता, ताकि ये लोग मान जाएं कि हाँ तुमने समझा दिया, दरस्ता यानी तुमने दर्द दे दिया, हाँ वाकई आपने दर्द दे दिया, यानी आपने समझा दिया, इतना तो मान लें कम से कम कि हाँ समझाने में कोई कसर नहीं छोड़ वाली अकुलू दरस्ता वाली दुबई ये नहूल कौमी याद अमूल, और जो लोग इल्म वाले हैं वो सत्ता को समझ भी रहे हैं, जिनको हमने इल्म दिया है, इल्म जिनके समझ दी है, जिनको अल्लाह ताला को भी बख्शी है, जो वाकई नतीज निकाल सकते हैं जानी हुई चीज़ों से, अकल से और दिल तक का सफर कर सकते हैं, जो वो शायद समझ भी नहीं,
जो न समझेंगे कम से कम इतना तो मान लेंगे कि हाँ आपने तो बात कह दी, मुझे तमाम कर दी, आपने समझा तो आपने दिया। हम ये नहीं कह सकते कि आपने नहीं समझा। इस हद तक गोया समझाना जरूरी होता है आदमी को, तो वो मान जाए कि वाकई आपने समझा दिया। तो इस तरह इस हद तक समझाना जरूरी होता है। तो हम हर तरह समझाते हैं दोस्तों, निकलायात इस कूड़मक्स आदमी को जो बस अपने पेट के आगे पीछे मारा फिर रहा है। शैतान ने अच्छा उल्लू बनाया है इंसान को, लगा दिए दो तीन झटकारे लगा दिए, पेट भर जाए किस तरह से, बस उसके लिए आदमी सब कुछ कर जाता है। हालांकि मालूम है कि मर जाएंगे, मालूम है कि सब सबके गिलास खाली हो जाएंगे, कोई नहीं रहेगा भरा हुआ, किसी सबको मालूम है इतनी मोटी हकीकत, सबको मालूम है, मालूम हो के भी दिल में नहीं आ रही बात, समझ में नहीं आ रही। उल्लू की तरह भाग रहा है, पागल हुआ जा रहा है। इतना इतना लोगों ने कमा रखा है कि आइंदा हजार बरस तक कुछ नहीं करें तो खा सकते, कितनी पागल बने हुए मशीन बने हुए, दिमाग खराब कर ले रहे हैं, ब्लड प्रेशर बढ़ाए हुए हैं, अब मर जाते हैं। तो ये जो बेवकूफ इंसान बन रहा है, अल्लाह ताला फरमा रहा है कि इसको बला के मुबीन करने में हम समझा दें अच्छी तरह से कि तुम्हारा बर्बादी कहाँ है, हलाकत कहाँ है, इसको छोड़ दें खुद, अब फैसला अपने आप तलाश करें हिदायत के रास्ते को और जन्नत को इनाम हासिल करें जो खुदा ताला ने ये बताया। एक तभी अमा उन्हें लेकर गवर्बिक और रसूल अमजूर से खिताब हो रहा, एक तभी अमा उन्हें लेकर गवर्बिक, आप मत जाए इन लोगों पर, कोई कौन मानता है आपकी बात, कौन नहीं मानता, इसकी बिगड़ी ना करें आप। एक बहुत पति की बात, जो दीन का काम करते हैं उनको तो ये बात बिल्कुल नोट कर लेनी चाहिए, जो अल्लाह ताला को इसकी तो परवाह ही नहीं करें कि रिस्पॉन्स क्या है, कोई परवाह ना करें। हम जो बात कह रहे हैं कितने आदमी मान रहे हैं कितने नहीं मान रहे हैं, कोई परवाह ना करें, आपको कहे जाए कितने इमाम मेरे के मुताबिक जो मैं तुम्हें भेज रहा हूँ आपको सब उसकी तबाह है। ला इलाहा इल्लाहु उसके सिवा कोई महबूद नहीं, ये लोगों को समझाइए। वह आरिफ अन मुशरिकी और ये लोग जो हैं मुशरिक इनकी परवाह मत, आरिफ अन मुशरिकी मानते हैं कि नहीं मानते आप इसके गलत नहीं है। बल उषा अल्लाह माशकू, अगर अल्लाह चाहता तो रसूल दुनिया में एक भी मुशरिक न होता, यानी एक भी खुदा की बात का इनकार करने वाला दुनिया में ना होता अगर अल्लाह चाहता। मालूम हुआ कि अल्लाह ताला की हमेशा ही नहीं है कि जबरदस्ती लोगों को मोमिन इस्लाम की राह पे लाया जाए, ये नहीं है खुदा का मंशा। अगर खुदा का ये मंशा होता तो आपकी जरूरत क्या थी रसूल सलमान के आने की दुनिया में और किताबें भेजने की, माँ के पेट से मुसलमान सीधे पैदा होते अल्लाह की बात करने वाले और फिर जब मिल जाते डायरेक्ट। अगर अल्लाह ताला ने ये प्रोसेस बनाया होता कि अल्लाह मियां देखना नहीं चाहता दुनिया में बातिल को और कुफ्र को, वो तो बस हक को देखना चाहता है, अब किस तरह से लोग हक पे आ जाएं, बस किसी न किसी तरह से। अगर ये अल्लाह का मंशा होता तो इतना घुमाने की जरूरत क्या थी, आप पैदा होते फिर आपको बादल की कश्मकश होती और उस कश्मकश के नतीजे में हक दयाब होता और फिर सब होता और फिर हक वाले मुश्किल उठाते, इसकी जरूरत क्या थी, सीधा माँ के पेट से डायरेक्ट पैदा होते मोमिन कामिल और जिंदगी भर खुदा की इबादत करते और सीधे जन्म में जाते, सारी दुनिया मुसलमान ही पैदा होती। जैसे एक नाक और दो आँख के साथ पैदा होती है तमाम इंसान, नाक पैदा करने के लिए कोई जद्दोजहद नहीं करना पड़ती, या कान पैदा करने के लिए ऐसी मुसलमान बनने के लिए कुछ ना करना पड़ता, मादरजात वली पैदा होते और सीधे जन्म में जाते। ये नहीं है खुदा का मंशा, आप क्यों पीछे पड़ते हैं, क्यों परेशान होते हैं। अल्लाह के रसूल समझा रहे ये और मान ले मेरी बात, वो और मान ले मेरी बात, वो और मान ले, किसका काम है, ठेकेदार हैं क्यों मान ले, क्या जरूरत पड़ी, आपका काम है मैसेंजर हैं आप, बस पहुंचा दी, मगर वो जाने उनका काम कर। बोलो इंशाअल्लाह माश रखू, अगर अल्लाह चाहता तो एक भी मुश्किल दुनिया में ना होता। वमा जालना का अलही हकीजा, और रसूल सल्लम हमने तुम्हें किसी का बाजबान नहीं बनाया है, वमा अंदाली भी वकील, और तुम उनके कोई ठेकेदार भी नहीं, जो हिदायत ला के छोड़ो ऐसा कोई ठेका नहीं है, पीछे मत पड़ो किसी, हिदायत कोई इतनी सस्ती चीज नहीं है, खुदा के लिए मान लो अल्लाह के लिए मान लो हाथ जोड़ जोड़ के कह जा रहे हो, कोई सस्ती चीज नहीं है। दूर जगह फरमाया साफ रहा, दूर जगह फरमाया वो कहते हैं आप लोगों से कि कोई नाबीना क्यों आ गया आपके पास सच बात मानने की पूछने के लिए, दूर सरदारों को बड़े बड़े समझा रहे, और आपके दिल में ये था कि आ जाए किसी तरह से क्लास की तरफ, तो ये आयात मान देते बहुत वो फेरते हैं आप उन बिचारों की तरफ से, आम लोगों की तरफ से नाबीना जो आया आपके पास उसकी बात नहीं सुन रहे आप। बमाजी अगर आलह यजक का आपको क्या खबर, वो ज्यादा नसीहत हासिल करता वो आम आदमी हूँ सरदारों के मुकाबले में,
और ये जिक्र उधर राहु जिक्र अमामर इस्तगना पांता लहू तसद्दा, जो हक से इस्तगना बरतते हैं आप उनके पीछे पड़ते हैं। अम्मा मन इस्तगना पांता लहू तसद्दा वमा अलैक अल्लाह ये जिक्र, तुम्हें क्या पड़ी है अगर कोई राह रास्त पर नहीं, तुम्हें क्या पड़ी है वमा अलैक अल्लाह ये जिक्र। वमा मन जाके ऐसा हो यक्षा पांता अनु तलाका, और जो तुम्हारे पास हक की तलाश में आ रहा है तुम उससे मुंह फेर रहे हो। कल्ला हरगिज नहीं है रसूल, इन्हा तज़किरा, ये तो राह हक है, फमन शाअ ज़करा, जो चाहे सो, हरगिज नहीं, कोई तुम्हारा कमीशन थोड़ी है इसमें। कल्ला इन्हा तज़किरा, जो चाहे से अपना है, फमन शाअ ज़करा, जो चाहे से अपना है, जो चाहे से नहीं जारी करे। तो ऐसा हमा जानना कारी मफीजा, हमने आपको इनका पासवान नहीं बनाया है, हमारा तारी मकील, और आप इनके ठेकेदार बना के नहीं पैदा किए। ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عز وجل بغير علم، البتہ ایک ہدایت دینا لگا، یہ ٹھیکہ تو نہیں ہے آپ کا کہ آپ دنیا کو راہ حق پر لائیں، لیکن یہ ضرور ذمہ داری ہے آپ کی کہ کسی کو راہ حق سے دور نہ ہو، مزید نفرت نہ پیدا کرو، جو کفر والے ہیں یا جو باطل والے ہیں ان میں حق سے اور تعنت اور نفرت نہ پیدا کرنے، ان کے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ولا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ، جو اللہ کو چھوڑ کر وہ دوسرے کو پکارتے ہیں ان کو برا بلا نہ کہیں، ان کو برا بلا نہ کہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اگر آپ کو اگر حق تک پہنچانے کا ٹھیکہ نہیں ہے تو آپ برا بلا کہیں، ان کے معبودوں کے اوپر حملے کریں یا ان کے اس پر حملے کریں، اس طرح ان کو تکلیف پہنچے، یہ نہ کریں۔ آپ قریب لانے کے ٹھیکیدار نہیں ہیں، لیکن اس بات کے ذمہ دار ضرور ہیں کہ لوگ دور نہ ہونے پائیں، مزید دور نہ ہونے پائیں، جہاں ہیں اس کے پیچھے نہ ہٹنے پائے، مزید اور گمراہ نہ ہو، جس جگہ کھڑے ہیں اس سے کہیں اور پیچھے نہ، کیونکہ عیدوں کو نقصان پہنچانا ہوا، ان کو نقصان پہنچانا ہوا، بیچارے جہاں تھے اس سے بھی اور پیچھے ہٹ گئے، اگر وہ بالکل نقصان پہنچا دیا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ نہ کہیں ایسی کوئی بات جس سے سب و شکم ہو یا ان کے معبودوں کے اوپر حق آئے، بلا بھی اللہ تعالیٰ نے دعوت کر دی، کسی کے مذہبی متقدات، کسی کی نظریات، کسی کے خیالات کے اوپر اٹیک نہ کیا جائے، اس طرح کہ اس کو سخت تکلیف، اس کو قبر سخت نہ کیا جائے، کسی کے معبودوں کو حتیٰ کہ بتوں تک کو منع کر دیا گیا کہ برا بنا بولا تم بولے دونوں منظوری کا، دل میں اس کے حق کی طرف سے کہیں نفرت نہ آ جائے، حق کا دوار کھلا رہنا چاہیے اس کے لیے، بڑے اس کی طرف وہ، یہ نہیں کہ آپ پھاٹک بند کر دیں اس کے دل میں، تو اس لیے کوئی ایسی بات نہ کہیں جس سے نفرت بڑھے۔ اور آصف الدین دونوں مند اللہ فیصب اللہ عظمن بغیر علم، کیونکہ اس کے نتیجے میں وہ اللہ کو کہیں گے اور عدمن دشمنی میں کہیں گے، بغیر علم جہالت سے کہیں گے، یعنی جانتے تو ہیں وہ مانتے وہ بھی ہیں اللہ کو، بحث دشمنی میں آدمی اندھا ہو جاتا ہے، وہ سب کچھ کہہ جائیں گے، سب کچھ کہہ جائیں گے دشمنی میں آ کر اللہ کو، اس لیے ایسی کوئی بات نہ کہیں جس کا کہ کوئی رد عمل ریئیکشن، پھر وہ ریئیکٹ کریں گے اس کو، وہ نہیں کرنا چاہیے، وہ اللہ تعالیٰ دے رہا ہے۔ آپ یہ تو نہیں ہے کہ کسی کے پیچھے پڑے، لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ کسی کو دور کر دیں، مزید اس میں دشمنی تعلق پیدا کر دیں، تو یہ جائز نہیں ہے۔ ہمارے ہاں جو دعوت کا کام ہوتا ہے اس میں ہندوؤں کے خلاف ہوتا ہے، اب ہندوؤں پر حملے ہو رہے ہیں، یا شری رام کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، یا شری کرشن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، یا ان کو برا والا کہا جا رہا ہے، یا تو اس کی اجازت اسلام میں نہیں ہوگی، یہ دعوت کا کام نہیں، نفرت بڑھانے والا کوئی بھی جملہ دعوت والا جملہ نہیں ہوتا، وہ تو دور کرنے والا جملہ ہوتا ہے، وہ تو بالکل الٹا کام ہوتا ہے، اس کی اجازت اسلام نے نہیں دی۔ تنقید کرنا الگ چیز ہے، سرگوشت کرنا الگ چیز ہے، سمجھانے کے لیے کسی بات کو تنقید کرنا تو قرآن کریم میں بھی ہے، جگہ جگہ تنقید کی گئی کہ یہ لوگ جو نہ سنتے ہیں نہ بولتے ہیں، بلا اس میں اولاد کے لوگوں کے شعر نہ کچھ دفن دے سکتے ہیں، نہ نقصان دے سکتے ہیں، پتھر کے بے جان بت ہیں تم، یا یہ تمہارے اولیاء یا تمہارے بڑے بڑے لیڈر جو تم کو تباہی کے غار میں ڈال رہے ہیں، یہ سب قرآن کریم نے کہا ہے۔ تو تنقید کی ممانعت نہیں ہے، لیکن سب و شتم کی، یعنی آپ کا لب و لہجہ اشتعال انگیز نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے جس سے غلط فہمی پیدا ہو۔ تنقید آپ کیجیے، باطل پر تنقید کی جائے گی، فکر کی جائے گی، نہیں نکر ہمارے اصول ہیں، تو وہ بھی غلط ہے جو اس قدر لوگ برنجا مرنج ہو گئے ہیں اور اتنے حلوہ بن گئے ہیں کہ اس آیت کی آڑ میں انہوں نے بالکل یہ شروع کر دی، یعنی کہ مشرکانہ عقائد افکار کی تبدیل شروع کر دی، وہ بھی غلط ہے۔
एक इंतहा ये और एक इंतहा वो। एक यह है कि मुनाजिर पैदा हुए हैं मुसलमानों में, मुनाजिर इस्लाम फलां, मुनाजिर इस्लाम फलां, अब वो गालियां रख रहे हैं, बुरा भला कह रहे हैं दूसरों को, तो ये सब गलत है। और वो भी गलत है कि उसकी आड़ में बाल हुआ कि शक्लें लोगों ने बदलनी, अपनी पता ही चल रहा है कि रजनीश भगवान है कि मौलाना, पता ही चल रहा है, नजर नहीं आ रहा, वो दाढ़ी वो डब्बा वही सब कुछ शुरू कर दिया, तो ये भी गलत। यानी कि हम बिल्कुल उनके रंग में रंग जाएं, उनकी सी बातें करने लगें, अल्लामियों को अल्लामिया कहना भूल जाएं, ईश्वर कहने लगें, मिसाल मिसाल के तौर पर उन्हीं के नजरियात उन्हीं के मुतकदात का प्रचार करने लगे, तो ये मतलब से नहीं। हमें तो उनके मुतकदात का मुकाबला करना है, उनके नजरियात को दूर करना है। डॉक्टर मर्द को दूर करना चाहता है, डॉक्टर मर्द के साथ नहीं चलता कभी। तो हम तनकीद भी करेंगे, उनकी गलती वाजें भी करेंगे। वही बात जो वहाँ पर अफरा पूछी थी एक साथ में कि तो इस्लाम में आया आप ये क्या कह रहे हैं कि आप इन्हीं पयाम इंसानियत न दें, तो क्योंकि एक चीज़ है असल दावत, जो बात हमारी है उसमें हम किसी से समझौता नहीं करेंगे, लेकिन प्रेजेंटेशन यानी कहने का अंदाज हमारा वो बात है, वो कैसे कहें उस बात को जो हमारा सामने वाला मान लें, बस कहने का अंदाज बदल देंगे, बात नहीं बदलेंगे। बात यही है कि अल्लाह के अलावा कोई हाकिम मतलब नहीं, और कोई अल्लाह के अलावा सच्चा हमारा हकीम नहीं, और कोई उसके अलावा हमारा मालिक नहीं, इसी बात को कहेंगे। सब झूठे हैं ये फैकर महसूस, हमारे बुद्धों के इंसान कुछ भी हों, अल्लाह की इबादत ऐसे नहीं हुआ करती है। खुदा ताला तो हर वक्त अपने मनों के साथ है, और मुसलमान का जो अल्लाह है वो तो मुसलमान के लिए ऐसा करीब है, हर आन के साथ रहता है। ठीक आए तो कहता है अल्हम्दुलिल्लाह, कुछ चीज़ सुध आए तो कहता है सुभान अल्लाह माशा अल्लाह, कोई कुछ किसी का शुक्रिया अदा करे तो कहता है जज़ाक अल्लाह। हर वक्त अल्लाह ताला सोचे जाते मुसलमान के साथ है, जैसे कोई दोस्त होता है। तो औरों का तो भगवान जो होता है बड़ा डरावना होता है, कांपते रहते हैं बेचारे, तारी अल्लाह चढ़ाएं या फिर तो बात पता चले क्या हो जाएगा। अल्लाह ताला जो है हमारा वो तो हर वक्त हमारे लगे गर्दन के करीब है, हमारे फसाद के करीब है। तो इसलिए हम अल्लाह ताला की रहमत और राफत और मोहब्बत हमारे लहजे में झलकनी चाहिए। कोई ऐसा जुमला, और ये इसका तो जो लोग असल में इसको अपना मकसद ज़िंदगी बना लें वो जानते हैं किसी बात को पता चल जाए, इसका कोई बताइए तरीका नहीं होता है। दूसरे के दिल में बात बिठाने का क्या तरीका हो, इसका कोई उसमें लिख के नहीं दे सकते आपको। ये तो बस वक्त बताता है कि बात को कैसे कहना चाहिए। ज़रा सी बात असर कर जाती है, ज़रा सी बात असर कर। अब एक आदमी मैंने आज एक साल में बड़ा मुसलमान हुआ, इतनी सी बात पर अंग्रेज, उसने कहा कि पूरे कुरान शरीफ में कहीं हुजूर अकरम की कोई फैमिली मेम्बर के नाम पर कोई सूरत ही नहीं है। उसने कहा कोई सूरह आयशा होती कि सूरह फातिमा होती नहीं है, बस सारे सूरह मरियम है, जबकि ईसाइयों से मुसलमानों की झगड़ा भी है, लेकिन उनके नाम पर सूरत है सूरह मरियम और सूरह फातिमा और सूरह आयशा कह नहीं है। इतने से पॉइंट के ऊपर वो कैसे मुसलमान हो गए? लेकिन कुरान शरीफ के अंदर वो तासुर नहीं है, बल्कि ये एक कौन सा पहलू किसको कब मुतासर कर जाए, किस बात को कैसे कहा जाए, ये तो वक्त बताता है। कुश्ती का कोई एक दाव नहीं हुआ करता है, जैसे आपने बड़ी अच्छी बात कही मेरे बाद में, कुश्ती का कोई एक दाव नहीं हुआ करता है, कभी आगे बढ़ते हैं कभी पीछे हटते हैं, कभी अपने ऊपर ही लेकर की बातचीत कर देते हैं, तो अंदाज आदमी को हालात बताते हैं। मकसद हमारा ये है कि अल्लाह की तौहीद का हमें पैगाम दे रहा है मुसलमान, ये जज्बा हमारे दिल में होना चाहिए। जहाँ भी रहे, जिस जगह भी रहे, बस में है कि ट्रेन में है कि दुकान में है, हर वक्त इस फिक्र में रहे कि ये पैगाम करते हमारी तक पहुँचा। ये कैसे इसका अपना अंदाज को इख्तियार करेगा। कभी कभी तनकीद बिल्कुल बहरा तनकीद जो होती है वो फ़ायदेमंद होती है, और कभी थोड़ा सा कट कर लेना ये ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो ये हालात बताएंगे, लेकिन सब वशत में ऐसा कि किसी के जज्बात पर ठेस पहुँच जाए इसकी मानत कर दी गई। मना कर आगे आए तो और आएगा अल्लाह ताला फरमाएगा, फरमा रहा है इसी में गज़ाली का ज़य्यन्ना लिकुल्ली उम्मतिन अमलहुम, हमने हर जमात और हर कौम को उसके आमाल जो हैं खूबसूरत बना दिए हैं। हमने अल्लाह आप इधर महसूस कर रहा है, हमने ऐसा किया। इसका मतलब यह है कि हमने ज़हनी साक्षी आदमी की ऐसी बनाई है कि हर आदमी को अपने ही अमल और अपना ही नज़रिया अच्छा लगता है, उसको ताल्लुक हो जाता है अपनी सोच से अपनी फिक्र से। जैसे हमें अपने नज़रिए से मोहब्बत है, हम उसके लिए कट बनने को तैयार हो जाते हैं, ऐसी दूसरे को भी अपने नज़रिए से मोहब्बत होती है और वो उसके लिए कट बनने को तैयार हो जाता है। जैसे हमें कुछ शख्सियतों से मोहब्बत है, ऐसे उसकी भी कुछ शख्सियत नहीं जिससे मोहब्बत है। हम अपने पर कयास करें, हमें कोई कहेगा हमें कितना बुरा लगेगा, वैसे ही हमें दूसरे पर कयास करना चाहिए, क्योंकि ऐसा हमने किया है। यानी ये इंसान की फितरत में शामिल है। हक पसंद नहीं है आदमी,
जिस खानदान में पैदा हुआ है, जिस गली में पैदा हुआ है, जो बातें बचपन से सुनता आया है, उसके लिए ताकत पैदा रहता है। खासतौर से अपनी माँ, अम्मी की गोद से जो मिलता है आदमी को, बस वही। और फिर पास पड़ोस बचपन से जो बातें करता आता है, जो आसपास के लोग कहते हैं, उसे वही सच लगता है। दूसरी कोई बात उसके सामने आती है, ये तो गलत है, बिल्कुल गलत है, ये तो बचपन से सुनी नहीं थी उसने बात। मोहल्ले में अपने दरवाजे के सामने जिन मौलाना साहब के घर था, उन्होंने जो बात बताई है, बस वही आपका, वही सबसे बड़े मौलाना है हिंदुस्तान में। ये होता है आदमी का नजरिया, इसके अलावा सब गलत ही गलत है। तो आदमी जिस माहौल में पैदा होता है, उसका आदमी का असीर होता है, उसका गुलाम होता है। जो बातें सुनता रहता है, कान में पड़ती रहती है, पक्की हो जाती है आदमी, उनसे उसे मोहब्बत हो जाती है, अकीदत हो जाती है, उससे आदमी चिपक जाता है। दूसरी बात सुनना उसे गवारा नहीं होता। तो अल्लाह फरमा रहा है, हमने अल्लाह ताला फरमा रहा है, हमने इंसान का ज़हन ही ऐसा बनाया है, ज़हन मालिकुल यौमिद्दीन अमल हूँ। हर एक को अपनी ही बात सही लगती है, हर अपना अमल सही लगता है, तहकीकी मिजाज नहीं होता आदमी को, एनालिसिस करके नहीं जानता कि सच क्या है। हर एक को अपना अच्छा लगता है, तो जब ये बात है तो इसका ख्याल कि उसको मोहब्बत है अपने नज़रिए, उसको मोहब्बत है अपने ख्याल से, अपनी सोच से, इसका ख्याल रखो और इस अंदाज में बात करो कि उसको तकलीफ हो। अपनी बात तो मैं समझा नहीं है, जजमेंट खुद ही सुना रहे हो और खुद ही उसको लागू भी कर दे रहे हो, नहीं ऐसा नहीं करो। अक्सम जहाँ ईमानी ही आपसे बड़ी कस्में खाते हैं, अगर आप कोई निशानी इन्हें दिखा दे तो ये जरूर ईमान ले आएंगे। कुल इन्नम अलआयात इंदल्लाह, आप इससे कहिए सारी निशानियां खुदा के हाथ में, मेरे प्यार में कुछ नहीं है। इन्नम अलआयात मुझसे क्या मांग रहे हो, मैं क्या, अल्लाह के हाथ में है। वमा युशइरुकुम, तुम्हें क्या खबर, अन्नहा इज़ा जाअत ला युमिनून, कितनी भी निशानियां आ जाएं ये ईमान नहीं लाएंगे, ये हक को हक मानेंगे नहीं। क्यों नहीं मानेंगे, वनुकल्लिबु अफ़्दतहुम व अबसारहुम कमा लम युमिनु बिही अव्वला मर्रा, फिर पलट जाएंगी इनकी आंखें जैसे कि पहली बार हुआ। यानी उल्टा ही, जब आदमी उल्टा हो जाता है तो हर चीज को उल्टा ही देखता है, उसी को उल्टी तरफ से देखता है, हर बात में उसे जो है उल्टा ही दिखता है। आदमी के दिल में अगर तासुब हो किसी तरफ से, सांस नाराज हो जाती है बहुत सोचते हैं कि बात उल्टी दिखती है, उसे नाराज हो तो हर बात में कीड़ा दिखता है उसकी, तेज तेज चले तो किस पर बेहया है, हल्के चले तो कितनी बरियल है, दरमियानी चाल रही तो मेरी किस्मत नवाब साहब बन रही है अपने आप को, बड़े घर से आई और बाद में कीड़े पड़ जाते हैं आदमी की नजरिया जो उल्टा हो जाए तो ऐब क्या है, यानी कि ऐब हुनर चश्मे हसूदा हम लुप्त कराए, बस जो जलन करने वाला उसके लिए हुनर भी ऐब बन जाता है, हुनर भी ऐब बन जाता है। जो आदमी दुश्मन है, जल रहा है, हर बात को उलट कर लेता है बड़ी आसानी के साथ, आप हालत को उलट कर कुछ कुछ बना सकते हैं। एक चीज है, अगर किसी ने आपके थप्पड़ मार दिया और आप चुप रहे तो जो आपका दोस्त है वो कहेगा किस पर बहुत बार और जाकर दुश्मन कितना कुछ भी नहीं। हर चीज शराफत को आप बुजली भी कह सकते हैं, बुजली को आप भी कह सकते हैं, बगावत को आप इंकलाब भी कह सकते हैं, इंकलाब का बगावत भी कह सकते हैं, कोई फर्क होता है। हर चीज को आप उलट लें, जब आपकी आंख उलट जाए तो हर बात उल्टी दिखती है और अपने हिसाब से आपको कुछ कर देते, अपने हिसाब से आपको। अब आज कल इस्लाम के खिलाफ लोग इतराज कर रहे हैं, अबू सतीबर मस्जिद साहिबा है उसमें भी बहुत बड़े हक का झंडा खड़ा कर रहे हैं और फिर हुकूमत की बात कर रही है तो बहुत बड़ा हक का झंडा खड़ा कर रही है, सब पुराने सही ब्रांच के सबको इल्जाम और इतराजात कर रही है। दिल में तो उनके यही है कि जो बहुत बड़ा इस्लाम, बहुत बड़ा इन्हीं को हक इंसाफ के लंबरदार है, यहाँ तक आज़ादी के और औरत के लंबरदार है कि फरमा रही है कि मैं तो इस बात के हक में हूँ कि ये फैसला करना क्या कि एक ही मर्द के साथ रहे औरत को, मतलब ये कि दौलत है कुदरत की जो है पूरी कहना तो बिखरनी चाहिए, लिहाजा एक सरचे फैज है तमाम लोग उसमें फैल गया, ये उनके नजरिया है जिसके बड़े जो साथ में पेश कर रहे हैं। तो ये उनके नजदीक औरत की इज्जत है वो जो समझ रही है, हम कहें इस बात को तो वो हमें तंग नजर कह देंगे कि ये गलत है, जाहिर हम उसको बेहयाई कहेंगे, वो उसको जो है रौसत ख्याली कहेंगे, हम जिस चीज़ को हक कहेंगे, औरत की इज्जत कहेंगे, वो उसको औरत की गुलामी और हमारी तंग नजरी कहेंगे। आदमी की जरा से सोच कैसे कुछ बना देती है, आदमी की भारत के अंदर वही रिक्वेरी ये सोच का फर्क
का फर्क होता है, लफ्ज से कुछ बन जाता है। तो अल्लाह फरमा रहा है उलट जाती, उलट देंगे हम इनकी आंखें, हम भी इनको बाकी देखेंगे, उल्टा ही देखेंगे। सर ऊपर है टांगे नीचे हैं, लेकिन आंखें उल्टी हो तो टांगों पर देने लगती है सर। हम उलट देंगे इनकी आंखें इनके गुनाह, जैसे कि पहली बार को जब आपने इंसान लगाते हैं देश की, फिर तस्वीर नहीं किया, आपका कैरेक्टर नजर न आया, आपका किरदार नजर न आया, आपकी दावत के नतीजे में जो लोग तैयार हुए नजर न आए, तो अगर हम आपको कोई मौजूदा कोई इंसानी ऐसी देते जल्दी ये मांग रहे हैं तो सबको मतलब निकाल लेंगे, जो और मतलब निकाल लेंगे कुछ ना कुछ। मेरे पोटर आदमी जो शोहर गरीब से बहुत बड़ा बड़ा अल्लाह के वली बीज और मां भी नहीं यूज, तो बीज रात समझाते थे कि भाई मैं अल्लाह का बहुत दूर से बनता हूँ, और तुम हार तुम बुजुर्ग बन रहे हो तो कोई आदमी भी नहीं। तो मैंने उसको आज तुम अपनी विलायत का सबूत दिखाऊंगा, इस तरह मैं जान को जो है वो ऐसी आए जब तो कहने लगी तुम क्या वाली हो, कहने लगी आज मैं देखा घर की छत पे हमारे बुजुर्ग उड़ रहे थे, ऐसे होते एक तुम हो, तो कहने लगे वो मैं ही तो था आपको कायल करने के लिए उड़ रहा था, वो तो मैं तो समझ गई थी तभी तो टेढ़ टेढ़ उड़ रहे थे वो मैं समझ गई। तो ये होता है कि आदमी के नुक्ते नजर अगर बदल जाए तो उसके लिए कोई निशानी निशानी नहीं होती और कोई चीज भी दलील नहीं होती। उसी को लगातार फरमा रहा है कि पहले ही कभी इसकी समझ में आया जो आज समझ में आ जाएगा, कोई ना कोई मतलब निकाल, जादू है, आंखें पटकती हैं, नजरबंदी है, मैंने क्या दिखा दिया, जाहिर है हम नहीं मानेंगे। जब कोई हजार बहाने होते हैं न मानने वाले के लिए तो फिर पलट जाएंगी इनकी आंखें, नकल लिखो अब की तरह हम इंकलाब आ जाते हैं, पलट उलट जाएंगी इनके दिल और इनकी आंखें, कमाल अमीर मुंडिया वाला मर्रा जैसा पहली बार हुआ था, वह नजर हूँ कि तुम यानी यहाँ हूँ, और इनको इनकी सरगशी में भटकता छोड़ देंगे, तो उनका क्या खुशी अगर लगे छोड़ देंगे तो आगे बता ये लगे छोड़ देंगे, उनको भटकता हुआ तो फिर जान जान लगे भी जाएंगे। मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ अल्लाह ताला की तरफ इसकी इज्जत करता है कि इनके आमाल और इनकी बदपुरी की नतीजे में खुदा ताला जो फैसला फरमाता है लाज में उसको ये नौबत इसलिए आती है कि इंसान जब आपका इनकार करता है हाथ को आप इस्तेमाल न करें तो आपका हाथ मखलूज हो जाएगा, ऐसी जब आप दिल को इस्तेमाल न करें तो आपका दिल भी जो है हक की सलाहियत को महरूम हो जाता है। इसको लगा कि हम इनके दिल को इनको उल्टा कर देंगे, जैसे यूँ कह फरमाया जाता है कि हम इनके हाथ से फल गिरा देंगे, जब आप हाथ हाथ मिलेंगे तो आपका हाथ फल हो जाएगा, ऐसी जब आप दूसरे काम मिलेंगे आपको दिल भी और उसको लगा हमने कर दिया क्योंकि करता नहीं था, लेकिन उनके नतीजे में उनके अमल के नतीजे जब आंखें दिल आदमी उलट जाते हैं किसी बात को लेता ही नहीं है तो फिर मोहर लग जाती है और फिर उसको नहीं रूम की तैयार नहीं जाता बल्कि मैं आपको मिल गया वो तो जमीन आसमान का नजीब उसके लिए लड़का था किसी को दी नहीं और उसने तो हर चीज को पैदा किया और जो हर चीज को जानता है लोगों ये है तुम्हारा अल्लाह कोई बाबू नहीं।